नमस्कार। आज कुरुक्षेत्र का चतुर्थ सर्ग। ब्रह्मचार्य के व्रती, धर्म के महास्तंभ, बल के आगार, परम विरागी पुरुष, जिन्हें पाकर भी पा न सका संसार, किया विसर्जित मुकुट धर्म हित और स्नेह के कारण प्राण, पुरुष विक्रमी कौन दूसरा, हुआ जगत में भीष्म समान, शरों की नोक पर लेटे हुए गजराज जैसे, थके टूटे गरुड़ से स्रस्त पन्नग राज जैसे, मरण पर वीर जीवन का अगम बल भार डाले, दबाए काल को सायास संज्ञा को संभाले। पितामह कह रहे थे कौन्तेय से रण की कथा है, विचारों की लड़ी से कूदते जाते व्यथा है। हृदय सागर मंथित होकर कभी जब डोलता है, छिपी निज वेदना गंभीर नर भी बोलता है। चुराता न्याय जो रण को बुलाता भी वही है, युधिष्ठिर स्वत्व की अन्वेषणा पातक नहीं है। नरक उनके लिए जो पाप को स्वीकारते हैं, न उनके हेतु जो रण में उसे ललकारते हैं। सहज ही चाहता कोई नहीं लड़ना किसी से, किसी को मारना अथवा स्वयं मरना किसी से। नहीं दुशांति को भी तोड़ना नर चाहता है, जहां तक हो सके निज शांति प्रेम निभाता है। मगर यह शांति प्रियता रोकती केवल मनुज को, नहीं वह रोक पाती है दुराचारी दनुज को। दनुज क्या शिष्ट मानव को कभी पहचानता है, विनय को नीति कायर की सदा वह मानता है। समय जो बीतता त्यों त्यों अवस्था घोर होती, अनय की श्रृंखला बढ़कर कराल कठोर होती। किसी दिन तब महाविस्फोट कोई फूटता है, मनुजले जान हाथों में धनुष पर टूटता है। न समझो किंतु इस विध्वंस के होते प्रणेता, समर के अग्रणी दो ही, पराजित और जीता। नहीं जलता निखिल संसार दो की आग से है, अवस्थित ज्यों न जग दो चार ही के भाग से है। युधिष्ठिर क्या हुताशन शैल सहसा फूटता है, कभी क्या वज्र निर्धन व्योम से ही छूटता है। अनलगिरी फूटता जब ताप होता है अवनी में, कड़कती दामिनी विकराल धूमा कुल गगन में। महाभारत नहीं था द्वंद केवल दो घरों का, अनल का पुंज था इसमें भरा अगणित नरों का। न केवल यह कुफल कुरुवंश के संघर्ष का था, विकट विस्फोट यह संपूर्ण भारतवर्ष का था। युगों में विश्वायु बहती आ रही थी, धारित्री मौन हो दावाग्नि सहती आ रही थी। परस्पर वैर शोधन के लिए तैयार थे सब, समर का खोजते कोई बड़ा आधार थे सब। कहीं था जल रहा कोई किसी की शूरता से, कहीं था शोभ में कोई किसी की क्रूरता से। कहीं उत्कर्ष ही नृप का नृपों को सालता था, कहीं प्रतिशोध का कोई भुजंगम पालता था। निभाना पार्थवत का चाहता राधेय था प्रण, द्रुपद था चाहता गुरु द्रोण से निज वैर शोधन। शकुनी को चाहती कैसे चुकाए ऋण पिता का, मिला दे धूल में किस भांति कुरुकुल की पताका। सुयोधन पर ना उनका प्रेम था, वह घोर छल था, ही तो बिन बनकर उसे रखना ज्वलित केवल अनल था। जहां भी आग थी जैसी सुलगती जा रही थी, समर में फूट पड़ने के लिए अकुला रही थी। सुधारों से स्वयं भगवान के जो चिड़े थे, पति वे क्रुद्ध होकर एक दल में जा मिले थे। नहीं शिशुपाल के वध से मिटा था मान उनका, दुबक कर था रहे धुधुआ द्विगुण अभिमान उनका। परस्पर की कलह से वैर से होकर विभाजित, कभी से दो दलों में हो रहे थे लोक सज्जित। खड़े थे वे हृदय में प्रज्वलित अंगार लेकर, धनुर्जया को चढ़ाकर म्यान में तलवार लेकर। था रह गया हलाहल का यदि कोई रूप अधूरा, किया युधिष्ठिर उसे तुम्हारे राजसूय ने पूरा। इच्छा नर की और फल उसे देती नियति है, फलता विष पीयूष वृक्ष में अकत प्रकृति की गति है। तुम्हें बना सम्राट देश का राजसूय के द्वारा, केशव ने था एक सृजन का उचित उपाय विचारा। सो परिणाम और कुछ निकला भड़की आग भुवन में, द्वेष अंकुरित हुआ पराजित राजाओं के मन में। समझ न पाए वे केशव के सौदेश निश्चल को,
देखा मात्र उन्होंने बढ़ते इंद्रप्रस्थ के बल को। पूजनीय को पूज्य मानने में जो बाधा क्रम है, वही मनुज का अहंकार है, वही मनुज का भ्रम है। इंद्रप्रस्थ का मुकुट छत्र भारत भर का भूषण था, उसे नमन करने में लगता किसे कौन दूषण था। तो भी ग्लानि हुई बहुतों को इस कलंक नमन से, भ्रमित बुद्धि ने की इसकी समता अभिमान दलन से। इस पूजन में पड़ी दिखाई उन्हें विवशता अपनी, पर के विभव प्रताप सुमन्नति में परवशता अपनी। राजसूय का यज्ञ लगा उनको रण के कौशल, निज विस्तार चाहने वाले चतुर भूप के छल सा। धर्मराज कोई ना चाहता अहंकार निज खोना, किसी उच्च सत्ता के सम्मुख सन्मन से नत होना। सभी तुम्हारे ध्वज के नीचे आए थे न प्रणय से, कुछ आए थे भक्ति भाव से, कुछ कृपाण के भय से। मगर भाव जो भी हो, सबके एक बात थी मन में, रह गया अक्षुणन मुकुट का मान न इस बंधन में। लगा उन्हें सिर पर सबके दासत्व चढ़ा जाता है, राजसूय में से कोई साम्राज्य बड़ा आता है। किसी यज्ञ ने मान विमर्दित गणित भूपालों का, अमित गजों का, शूरों का, बल वैभव वालों का। सच है सत्कृत किया अतिथि भूपों का तुमने मन से, अनुनय विनयशील समता से, मंजुल मिष्ट वचन से। पर स्वतंत्रता मणि का इनसे मोल न चुक सकता है, मन में सतत दहकते वाला भाव न रुक सकता है। कोई मंद मूढ़मती नृप ही होता तुष्ट वचन से, विजय की शिष्टता विनय से, अरि के आलिंगन से। चतुर भूप तन से मिल करते शमित शत्रु के भय को, किंतु नहीं पड़ने देते अरि कर में कभी हृदय को। हुए न प्रशमित भूप प्रणय उपहार यज्ञ में देकर, लौटे इंद्रप्रस्थ से वे कुछ भाव और ही लेकर। धर्मराज है याद व्यास का वह गंभीर वचन क्या, ऋषि का वह याज्ञांत काल का विकट भविष्य कथन क्या। जुटा रहा कुटिल ग्रहों का दुष्ट योग अंबर में, स्यात जगत पढ़ने वाला है किसी महासंगर में। 13 वर्ष रहेगी जग में शांति किसी विध छाई, तब होगा विस्फोट छड़ेगी कोई कठिन लड़ाई। होगा ध्वंस कराल काल विप्लव का खेल रचेगा, प्रलय प्रकट होगा धरणी पर हाहाकार मचेगा। यह था वचन सिद्ध दृष्टा का, नहीं मेरी अटकल की। व्यास जानते थे वसुधा रही किधर पल पल थी। सब थे सुखी यज्ञ से, केवल मुनि का हृदय विकल था। वही जानते थे कि कुंड से निकला कैसे अनल था। भरी सभा के बीच उन्होंने सजग किया था सबको, पग पर संयम का शुभ उपदेश दिया था सबको। किंतु अहम्य राग द्विप्त नर कब संयम करता है, कल आने वाली विपत्ति से आज कहाँ डरता है। बीत न पाया वर्ष काल का गर्जन पड़ा सुनाई, इंद्रप्रस्थ पर घुमड़ विपद की घटा अतर्कित छाई। किसे ज्ञात था खेल खेल में यह विनाश छाएगा, भारत का दुर्भाग्य द्यूत पर चढ़ा हुआ आएगा। कौन जानता था कि सुयोधन की धृति यूं छूटेगी, राजसूय के हवन कुंड से विकट वही फूटेगी। तो भी है सच धर्मराज यह ज्वाला नहीं थी, दुर्योधन के मन में वह क्यों से खेल रही थी। विंध्या चित्र खग रंग भूमि में जिस दिन अर्जुन शर से, उसे दिवस जन्मी दुर्गनी दुर्योधन के अंतर से। बनी हलाहल वही वंश का, लपटे लाख भवन की, द्योत कपट शकुनी का, वन यातना पांडु नंदन की। भरी सभा में लाज द्रौपदी की ना गई थी लूट, वह तो यही कराल थी निर्भय होकर फूटी। ज्यों ज्यों साड़ी विवश द्रौपदी की खिसती जाती थी, त्यों त्यों वह आवृत दुराग्नि यह नग्न हुई जाती थी। उसके कर्षित केश जाल में केश खुले थे इसके, पूंजीभूत वसन उसका था वेश खुले थे इसके। दुर्व्यवस्था में घेर खड़ा था उसे तपोबल उसका, एक द्वीप्त आलोक बन गया था वीरांचल उसका। पर दुर्योधन की दुरग्नि नंगी हो नाच रही थी,
अपनी निर्लज्जता देश का पौरुष जांच रही थी। किंतु न जाने क्यों उस दिन तुम हारे, मैं भी हारा। जाने क्यों फूटी न भुजा को फोड़ रक्त की धारा। नर की कृति ध्वजा उस दिन कट गई देश में जड़ से। नारी ने सुर को टेरा जिस दिन निराश हो नर से। महासमर आरंभ देश में होना था उस दिन ही। उठा खड़ग यह पंख रुधिर से धोना था उस दिन ही। निर्दोषा कुलवधु एक वस्त्रा को खींच महल से। दासी बना सभा में लाए दुष्ट द्योत के छल से। और सभी के सम्मुख लज्जा वसन अभय हो खोले। बुद्धि विषणन वीर भारत के किंतु नहीं कुछ बोले। समझ सकेगा कौन धर्म की यह नव रीति निराली। थूकेंगी हम पर अवश्य संततियां आने वाली। उस दिन की स्मृति से छाती अब भी जलने लगती है। भीतर कहीं छुरी कोई हद पर चलने लगती है। देख देख मुझे हुई उत्पीड़ित सम्मुख राज वधूटी। आंखों के आगे अबला की लाज खलों ने लूटी। और रहा जीवित मैं धरणी फटी न दिग्गज डोला। गिरा न कोई वज अंबर गरज क्रोध में बोला। जिया प्रज्वलित अंगारे सा मैं आजीवन जग में। रुधिर नहीं था आग पिघल कर बहती थी रग रग में। यह जन कभी किसी का अनुचित दर्प न सह सकता था। कहीं देख अन्याय किसी का मौन न रह सकता था। सो कलंक वह लगा नहीं धुल सकता जो धोने से। भीतर ही भीतर जलने या कंठ फाड़ रोने से। अपने वीर चरित पर तो मैं प्रश्न लिए जाता हूँ। धर्मराज पर तुम्हें एक उपदेश दिए जाता हूँ। शूर धर्म है अभय दहकते अंगारों पर चलना। शूर धर्म है क्षणित असी पर धर का चरण मचलना। शूर धर्म कहते हैं छाती तान तीर खाने को। शूर धर्म कहते हैं हंसकर हलाहल पी जाने को। आग हथेली पर सुलगाकर सिर का हविष चुराना। शूर धर्म है जग को अनुपम बलि का पाठ पढ़ाना। सबसे बड़ा धर्म है नर का सदा प्रज्वलित रहना। दाहक शक्ति समेत स्पर्श भी नहीं किसी का सहना। बुझा बुद्धि का दीप वीरवर आंख मूंद चलते हैं। उछल वेदिका पर चढ़ जाते और स्वयं बलते हैं। बात पूछने को विवेक से जभी वीरता जाती पी जाती। अपमान पतित हो अपना तेज गवाती। सच है बुद्धि कलश में जल है शीतल सुधा तरल है। पर भूलो मत कुसमय में हो जाता वही गरल है। सदा नहीं मान अपमान की बुद्धि उचित सुधी लेती। करती बहुत विचार अग्नि की शिखा बुझा है देती। उसने ही दी बुझा तुम्हारे पौरुष की चिंगारी। जली न आंख देख कर खींचती द्रुपद सुता की साड़ी। बांध उसी ने मुझे द्विधा से बना दिया कायर था। गूंज गूंज जब तक तब तक सो निकल चुका अवसर था। यौवन चलता सदा गर्व से सिर ताने शर खींचे। झुकने लगता किंतु क्षीण बल वय विवेक के नीचे। यौवन के उच्छल प्रवाह को देख मौन मन मारे। सहमी हुई बुद्धि रहती है निश्चल खड़ी किनारे। डरती है बह जाए नहीं तिनके सी इस धारा में। प्लावन भीत स्वयं छिपाती फिरती अपनी कारा में। हिम विमुक्त निर्विघ्न तपस्या पर खिलता यौवन है। नई दीप्ति नूतन सौरभ से रहता भरा भुवन है। किंतु बुद्धि नीत खड़ी ताक में रहती घात लगाए। कब जीवन का ज्वार शिथिल हो कब वह उसे दबाए। और सत्य ही जब ही रुधिर का वेग तनिक कम होता। सुस्ताने को कहीं ठहर जाता जीवन का सोता। बुद्धि फेंकती तुरंत जाल निज मानव फंस जाता है। नई नई उलझने लिए जीवन सम्मुख आता है। क्षमा या की प्रतिकार जगत में क्या कर्तव्य मनुज का। मरण या की उच्छेद उचित उपचार कौन है रोज का। बल विवेक में कौन श्रेष्ठ है असी वरेण्य या अनुनय। पूजनीय रुधिराक्त विजय या करुणा धौत पराजय। दो में कौन पुनीत शिखा है आत्मा की या मन की।
शमित तेज वय की मति शिव, या गति उच्छल यौवन की। जीवन की यह है श्रांति घोर, हम जिसको वह कहते हैं। थके सिंह दर्श ढूंढते, व्यंग बाण सहते हैं। वह हो बुद्धि अधीन चक्र पर विवश घूमता जाता, भ्रम को रोक समय को उत्तर तुरंत नहीं दे पाता। तब तक तेज लूट पौरुष का काल चला जाता है। वह जड़ मानव ग्लानि मग्न हो रोता पछताता है। वह का फल भोगता रहा मैं, रुका सुयोधन घर में। रही वीरता पड़ी तड़पती, बंद अस्थिर पंजर में। न तो कौरवों का हित साधा और न पांडव का ही, द्वंद बीज उलझा कर रखा वह ने मुझे सदा ही। धर्म स्नेह दोनों प्यारे थे, बड़ा कठिन निर्णय, अतः एक को देह दूसरे को दे दिया हृदय था। किंतु फटी जब घटा ज्योति, जीवन की पड़ी दिखाई, सहसा सैकत बीच स्नेह की धार उमड़ कर छाई। धर्म पराजित हुआ, स्नेह का डंका बजा विजय का। मिली देह भी उसे, दान था जिसको मिला हृदय का। भीष्म ने गिरा पार्थ के शर से, गिरा भीष्म का वय था। वय का तिमिर भेद वह मेरा, यौवन हुआ उदय था। हृदय प्रेम को चढ़ा, कर्म को भुजा समर्पित करके। मैं आया था कुरुक्षेत्र में तोष हृदय में भर के। समझा था मिट गया द्वंद, पाकर यह न्याय विभाजन। ज्ञात न था है कहीं कर्म से फिन स्नेह का बंधन। देखा धर्म की भीति, कर्म मुझसे सेवा लेता था। करने को बलि पूर्ण स्नेह, नीरव इंगित देता था। धर्मराज संकट में कृत्रिम पटल उधर जाता है। मानव का सच्चा स्वरूप खुलकर बाहर आता है। घमासान ज्यों बढ़ा, चमकने धुंधली लगी कहानी। उठी स्नेह वंदन करने को मेरी दबी जवानी। फटा बुद्धि भ्रम हटा कर्म का, मिथ्या जाल नयन से। प्रेम अधीर पुकार उठा मेरे शरीर से मन से। लो अपना सर्वस्व पार्थ, यह मुझको मार गिराओ। अब है विरह असह्य, मुझे तुम स्नेह धाम पहुंचाओ। ब्रह्मचर्य के प्रण के दिन जो रुद्ध हुई थी धारा, कुरुक्षेत्र में फूट उसी ने बनकर प्रेम पुकारा। बही न कोमल वायु, कुंज मन का था कभी न डोला। पत्तों की झुरमुट में छिपकर विहग ने कोई बोला। चढ़ा किसी दिन फूल, किसी का मान न मैं कर पाया। एक बार भी अपने को था दान न मैं कर पाया। यह तृप्ति थी छिपे हृदय के किसी निर्भृत्य कोने में। जा बैठा था आंख बचा जीवन चुपके दोने में। वही भाव दर्श वेदी पर चढ़ा फुल्ल हो रण में। बोल रहा है वही मधुर पीड़ा बनकर व्रण व्रण में। मैं था सदा सचेत नियंत्रण, बंद प्राण पर बांधे। कोमलता की और शरासन तान निशाना साधे। पर न जानता था भीतर कोई माया चलती है। भावगर्त के गहन वितल में शिखा छन्न जलती है। वीर सुयोधन का सेनापति बन लड़ने आया था। कुरुक्षेत्र में नहीं स्नेह पर मैं मरने आया था। सच है पार्थ धनुष पर मेरी भक्ति बहुत गहरी थी। सच है उसे देख उठती मन में प्रमोद लहरी थी। सच है था चाहता पांडवों का हित में संबंध से, पर दुर्योधन के हाथों में बिना हुआ था तन के। न्याय व्यूह की भेद स्नेह ने उठा लिया निज धन से। सिद्ध हुआ मन जिसे मिला, संपत्ति उसी की तन है। प्रकटी हुई मधुर प्रेम की मुझ पर कहीं अमरता। स्यात देश को कुरुक्षेत्र का दिन ना देखना पड़ता। धर्मराज अपने कोमल भावों की कर अवहेला। लगता है मैंने भी जग को रण की ओर ढकेला। जीवन के अरुणा प्रहर में कर कठोर व्रत धारण। सदा स्निग्ध भावों का यह जन करता रहा निवारण। न था मुझे विश्वास क्रम से स्नेह श्रेष्ठ सुंदर है। कोमलता की लौ व्रत के लोकों से बढ़कर है। कर में चाप पीठ पर तरकस, नीति ज्ञान था मन में। इन्हें छोड़ मैंने देखा कुछ और नहीं जीवन में।
जहां कभी अंतर में कोई भाव अपरिचित जागे। झुकना पड़ा उन्हें बरबस नए नीति ज्ञान के आगे। सदा सुयोधन के कृत्यों से मेरा शुद्ध हृदय था, पर क्या करता यहाँ सबल थी नीति प्रबलतम नय था। अनुशासन का स्वत्व सौंप कर स्वयं नीति के कर में पराधीन सेवक बन बैठा मैं अपने ही घर में। बुद्धि शासिका थी जीवन की अनुचर मात्र हृदय था। मुझसे कुछ खुलकर कहने में लगता उसको भय था। कह न सका वह कभी भीष्म, तुम कहाँ बह जाते हो। न्याय दंड धर्म होकर भी अन्याय सहे जाते हो। प्यार पांडवों पर मन से, कौरव की सेवा तन से। सद पाएगा कौन का इस बिखरी हुई लगन से। बढ़ता हुआ वैर भाषण पांडव से दुर्योधन का, मुझ में बिंबित हुआ द्वंद्व बनकर शरीर से मन का। किंतु बुद्धि ने मुझे भ्रमित कर दिया नहीं कुछ करने। स्वत्व छीन अपने हाथों का हृदय वेदी पर धरने। कभी दिखाती रही वैर की स्वयं शमन का सपना। कहती रही कभी जग में है कौन पराया अपना। कभी कहा तुम बड़े धीरता बहुतों की छूटेगी। होगा विप्लव घोर, व्यवस्था की सरणी टूटेगी। कभी वीरता को उभार रोका अरण्य जाने से। वंचित रखा विविध विध मुझको इच्छित फल पाने से। आज सोचता हूँ उसका यदि कहाँ न माना होता। स्नेह सिद्धि शुचि रूप न्याय का यदि पहचाना होता। धो पाता यदि राजनीति का कुलश स्नेह के जल से। दंड नीति को कहीं मिला पाता करुणा निर्मल से। लिख पाई सत्ता के उर पर जीभ नहीं जो गाथा। विशिक लेखनी से लिखने में उसे कहीं उठ पाता। कर पाता यदि मुक्त हृदय को मस्तक के शासन से। उतर पकड़ता बाह दलित की मंत्री के आसन से। राजद्रोह की ध्वजा उठाकर कहीं प्रचारा होता। न्याय पक्ष लेकर दुर्योधन को ललकारा होता। स्यात सुयोधन भीत उठाता पग कुछ अधिक संभल के। भरत भूमि पड़ती न स्यात संगर में आगे चल के। पर सब कुछ हो चुका नहीं कुछ शेष कथा जाने दो। भूलो बीती बात नए युग को जग में आने दो। मुझे शांति यात्रा से पहले मिले सभी फल मुझको। सुलभ हो गए धर्म स्नेह दोनों के संबल मुझको। शारदे विकल संक्रांति काल का नर मैं। कलिकाल भाल पर चढ़ा हुआ द्वापर मैं। संतप्त विश्व के लिए खोजते छाया। आशा में या इतिहास लोक तक आया। पर हाय यहाँ भी थपक रहा अंबर है। उड़ रही भवन में दाहक लोल लहर है। कोलाहल सा आ रहा काल गहर से। तांडव का रोड कराल शुद्ध सागर से। संघर्ष नाद वन दहन दारु का भारी। विस्फोट वही गिरिका ज्वलंत भयकारी। इन पन्नों से आ रहा विस्र यह क्या है। जल रहा कौन किसका यह विकट धुआं है। भयभीत भूमि के उर में चुभी शलाक। उड़ रही लाल यह किसकी विजय पताका है। नाच रहा वह कौन ध्वंस असिधारे। रुधिराक्त गात जिह्वा लेहिया पसारे। यह लगा दौड़ने अश्व की मद मानव का। हो रहा यज्ञ या ध्वंस अकारण भव का। घट में जिसको कर रहा खड़क संचित है। वह सरी द्वारी है या नर का शोणित है। मंडली नृपों की जिन्हें विवश हो ढोती। यज्ञोपहार है या की मान के मोती। कुंडों में यह घृत वलित हव्य बलता है। या अहंकार अभृत नृप का जलता है। ऋत्विक पढ़ते हैं वेद की ऋचा दहन की। प्रश्मित करते या ज्वलित वही जीवन की है। कपीश धूम प्रतिमान जय के यश का। या धुंधुआता है क्रोध महिप विवश का। यह स्वस्ति पाटे है या जय अनल प्रदाहन। या ज्ञात स्नान है या कि रुधिर अवगाहन। सम्राट भाल पर चढ़ी लाल जो टीका। चंदन है या लोहित प्रतिशोध किसी का। चल रही खड़क के साथ कलम भी कवि की। लिखती प्रशस्ति उन्माद हुताशन पवि की।
जय घोष किए लौटा विदेश समर से, शारदे एक दूती का तुम्हारे घर से। दौड़ी निराजन था लिए निज कर में, पढ़ती स्वागत के श्लोक मनोरम स्वर में। ती सजा फिर लगी नाचने गाने, संहार देवता पर प्रसून चितराने। अंचल से पोंछ शरीर रक्त मल धोकर, अपरूप रूप में बहुविध रूप संजोकर। छवि को संवार कर बिठा लिया प्राणों में, कर दिया शौर्य का अमर उसे गानों में। हो गया शार जो द्वेष समर में हारा, जो जीत गया वह पूज्य हुआ अंगारा। सच है जैसे जब रूप बदल सकता है, वध का कलंक मस्तक से टल सकता है, तब कौन ग्लानि के साथ विजय को तोले। त्रिक श्रवण मूंद कर अपना हृदय टटोले, सोचे कि एक नर की हत्या यदि अज्ञ है, तब वध अनेक का कैसे कृत्य अनभ्य है। रण रहित काल में वह किससे डरता है, भय क्यों न जिस तिस का वध करता है। जाता क्यों सीमा भूल समर में आकर, नरवध का अधिकार कहाँ से पाकर। इस काल गर्भ में किंतु एक नर ज्ञानी है, खड़ा कहीं पर भरे दृगों में पानी। रक्ताक्त दर्प को पैरों तले दबाए, मन में करुणा का स्निग्ध प्रदीप जलाए। सामने प्रतीक्षा निरत जय श्री बाला, सहमी सकोची है खड़ी लिए वरमाला। पर धर्मराज कुछ जान नहीं पाते हैं, इस रूप सी को पहचान नहीं पाते हैं। कौन्तेय भूमि पर खड़े मात्र है तन से, है चढ़े हुए अपरूप लोक में मन से। वह लोक जहाँ विद्वेष पिघल जाता है, कर्कश कठोर लायास गल जाता है। नर जहाँ राग से होकर रहित विचरता, मानव मानव से नहीं परस्पर डरता। विश्वास शांति का निर्भय राज्य जहाँ है, भावना स्वार्थ की कुल कलुषित त्याज्य जहाँ है। जन जन के मन पर करुणा का शासन है, अंकुश स्नेह का नय का अनुशासन है जहाँ रुधिर से श्रेष्ठ अश्रु निज पानी, साम्राज्य छोड़कर भीख मांगते जीना। लोक जहाँ शोणित का ताप नहीं है, नर के सिर पर रण का अभिशाप नहीं है। जीवन समता की छाह तले पलता है, घर घर पीयूष प्रदीप जहाँ जलता है। ऐ विजय रुधिर से क्लिन्न वसन है तेरा, यम दृष्टा से क्या भिन्न दशन है तेरा। लपटों की झालर झलक रही अंचल में, है धुआं ध्वंस का भरा कृष्ण कुंतल में। और कुरुक्षेत्र की सर्वग्रासिनी व्याली, मुख पर से तौले पूछ रुधिर की लाली। तू जिसे वरण करने के हेतु विकल है, वह खोज रहा कुछ और सुधामय फल है। वह देख वहाँ ऊपर अनंत अंबर में, जा रहा दूर उड़ता वह किसी लहर में। लाने धरनी के लिए सुधा की सरिता, समता प्रवाहिनी शुभ्र स्नेह जल भरिता। सच्चांति जगेगी इसी स्वप्न के क्रम से, होगा जब कभी विमुक्त इसी विधियम से। परिताप द्विप्त होगा विजय के मन में, उमड़ेंगे जब करुणा के मेघ नयन में। जिस दिन वध को वध समझ जई रोएगा, आंसू से तन का रुधिर पंख धोएगा। होगा पथ उस दिन मुक्त मनुज की जय का, आरंभ भीत धरणी के भाग्योदय का। संहार सुते मदमत्त जय श्री बोले, है खड़ी पास तू किसके वरमाला ले। हो चुका विदा तलवार उठाने वाला, यह है कोई साम्राज्य लुटाने वाला। रक्ताक्त देह से इसको पा न सकेगी, योगी को मदशर मार जगा न सकेगी। होगी न अभी इसके कर में कर तेरा, यह तपोभूमि पीछे छूटा घर तेरा। लौटेगा जब तक यह आकाश प्रवासी, आएगा तज निर्वेद भूमि सन्यासी। मद जनित रंग तेरे न ठहर पाएंगे, तब तक माला के फूल सूख जाएंगे। बुद्धि बिलकते उर का चाहे जितना करे प्रबोध, सहज नहीं छोड़ती प्रकृति लेना अपना प्रतिशोध। चुप हो जाए भले मनुज का हृदय युक्ति से हार, रुक सकता पर नहीं वेदना का निर्मम व्यापार।
सम्मुख जो कुछ बिछा हुआ है निर्जन ध्वस्त विषणन, युक्ति करेगी उसे कहाँ तक आंखों से प्रच्छन्न। चलती रही पितामह मुख से कथा अजस्र अमेय, सुनते ही सुनते आंसू में फूट पड़े कौनते। सब कुछ हो चुका पितामह, रहा नहीं कुछ शेष। शेष एक आंखों के आगे है यह मृत्यु प्रदेश, जहां भयंकर भीमा काय शवसा निस्पंद प्रशांत, शिथिल श्रांत हो लेट गया है स्वयं काल विक्रांत। रुधिर सिक्त अंचल में नर के खंडित लिए शरीर, मृत वत्सला विषणन पड़ी है धरा मौन गंभीर। सड़ती हुई विषाक्त गंध से दम घुटता सा जान, दबा नासिका निकल भागता है द्रुत गति पवमान। शीत सूर्य अवसन्न डालता सहम सहम करता, जाता है मुंह छिपा घनों में चांद चला चुपचाप। वायस गृध्र श्रृगाल स्वान दल के दल वन मार्जार, यम के अतिथि विचरते सुख से देख विपुल आहार। मनु का पुत्र बने पशु भोजन, मानव का यह अंत, भरत भूमि के नरवीरों की यह दुर्गति। हा अंत। तन के दोनों ओर झूलते थे जो शुंड विशाल, कभी प्रिया का कंठहार बने कभी शत्रु का काल। गरुड़ देव के पुष्ट पक्ष निभ दुर्दमनीय महान, अभय नोचते आज उन्हीं के वन के जम्बुक स्वान। जिस मस्तक को चंचु मार कर वायस रहे विदार, उन्नति कोश जगत का था वह स्यात स्वप्न भंडार। नोच नोच खा रहा गृध्र जो वक्ष किसी का चीर, किसी सुकवि का स्यात हृदय था स्नेह सिक्त गंभीर। केवल गणना ही नर की कर गया न कम विध्वंस, लूट ले गया है वह कितने ही अलभ्य अवतंस। नर वरेण्य निर्भीक शूरता के ज्वलंत आगार, कला ज्ञान विज्ञान धर्म के मूर्तिमान आधार। रण की भेंट चढ़े सब हतरत्ना वसुंधरा दीन, कुरुक्षेत्र से निकली है होकर अतीव श्रीहीन। विभव तेज सौंदर्य गए सब दुर्योधन के साथ, एक शुष्क कंकाल लगा है मुझ पापी के हाथ। एक शुष्क कंकाल मृतों के स्मृति दंशन का शाप, एक शुष्क कंकाल जीवितों के मन का संताप। एक शुष्क कंकाल युधिष्ठिर की जय की पहचान, एक शुष्क कंकाल महाभारत का अनुपम दान। धरती वह जिस पर कराहता है घायल संसार, वह आकाश भरा है जिसमें करुणा का चित्कार। महादेश वह जहाँ सिद्धि की शेष बची है धूल, जलकर जिसके शार हो गए है समृद्धि के फूल। यह उच्छिष्ट प्रलय का अहि दंशित मुमूर्ष यह देश, मेरे हित श्री के गृह में वरदान यही था शेष। सब शूर सुयोधन साथ गए, मृतिकों से भरा यह देश बचा है। मृत वत्सल्या माँ की पुकार बची, युवती विधवाओं का देश बचा है। सुख शांति गई, रसराग गया करुणा, दुख दैन्य अशेष बचा है। विजय के लिए यह भाग्य के हाथ में शार समृद्धि का शेष बचा है। रण शांत हुआ पर हाय अभी भी धरा अवसन्न डरी हुई है। नर नारियों के मुख देश नाश की छाया सी एक पड़ी हुई है। धरती नभ दोनों विषणन उदासी गंभीर दिशा में भरी हुई है। कुछ जान नहीं पड़ता धरणी यह जीवित है कि मरी हुई है। यह घोर मसान पितामह देखिए, प्रेत समृद्धि के आ रहे वे। जयमाला पिन्हा कुरुराज को घेर प्रशस्ति के गीत सुना रहे थे। मुर्दों के कटे फटे गात को इंगित से मुझको दिखला रहे वे। सुनिए यह व्यंग निनाद हंसी का ठटा मुझको ही चिढ़ा रहे थे। कहते हैं युधिष्ठिर बातें बड़ी बड़ी साधुता की तू किया करता था, उपदेश सभी को सदा ताप त्याग क्षमा करुणा का दिया करता था। अपना दुख भाग पराए के दुख से दौड़ के बांट लिया करता था।
धन धाम गवाकर धर्म के हेतु वनों में जा वास किया करता था। वह था सच या उसका छलपूर्ण विराग, न प्राप्त जिसे बल था, जन्मे करुणा को जगा निज कृत्य से, जो निज जोड़ रहा दल था। थी सहिष्णुता या तुझमें प्रतिशोध का दीपक गुप्त रहा जल था। वह धर्म था या कि कदर्यता को ढकने की निमित्त मृषा छल था। जन का मन हाथ में आया जब ही नरनायक पक्ष में आने लगे, करुणा तज जाने लगी तुझको, प्रतिकार के भाव सताने लगे, तब त्याग विभूषण फेंक के पांडव सत्य स्वरूप दिखाने लगे। मंडराने विनाश लगा नभ में, घन युद्ध के आग गहराने लगे। अपने दुख और सुयोधन के सुख क्या न सदा तुझको खलते थे। कुरुराज का देख प्रताप बता, सच प्राण क्या तेरे नहीं जलते थे। तब से ढक किंतु दुरग्नि को पांडव साधु बने जग को छलते थे। मन में थी प्रचंड शिखा प्रतिशोध की, बाहर वे कर को मलते थे। जब युद्ध में फूट पड़ी यह आग तो कौन सा पाप नहीं किया तूने। गुरु के वध के हित झूठ कहा, सिर काट समाधि में ही लिया तूने। छल से कुरुराज की जांग को तोड़ नया रण धर्म चला दिया तूने। अरे पापी मुमूर्ष मनुष्य के वक्ष को चीर सहास लहू पिया तूने। अब कर्म किए जिसके हित अंक में आज उसे भरता नहीं क्यों है। ठुकराता है जीत को क्यों पद से, अब द्रौपदी से डरता नहीं क्यों है। कुरुराज की भोगी हुई इस सिद्धि को हर्षित हो वरता नहीं क्यों है। कुरुक्षेत्र विजेता पता निज पांव सिंहासन पे धरता नहीं क्यों है। अब बाधा कहाँ निज भाल पे पांडव राज किरीट धरे सुख से, डर छोड़ सुयोधन का जग में सिर ऊंचा किए विहरे सुख से। जितना सुख चाहे मिलेगा उन्हें धन धान्य से धाम भरे सुख से। अब वीर कहाँ जो विरोध करे विधवाओं पे राज करे सुख से। सच ही तो पितामह वीर वधु वसुधा विधवा बन रो रही है। कर कंकन को कर चूर ललाट से चिन्ह सुहाग का धो रही है। यह देखिए जीत की घोर नीति प्रमत्त पिशाचिनी हो रही है। इस दुखिता के संग ब्याह का साज समीप चिता के संजो रही है। इस रोती हुई विधवा कोठा किस भांति गले से लगाऊंगा मैं। जिसके पति की न चिता है बुझी निज अंक में कैसे बिठाऊंगा मैं। धन में अनुरक्ति दिखा विशिष्ट स्वकीर्ति को भी न गवाऊंगा मैं। लड़ने का कलंक लगा सो लगा अब और इसे न बढ़ाऊंगा मैं। धन ही परिणाम है युद्ध का अंतिम तात, इसे यदि जानता मैं। वनवास में जो अपने में छिपी इस वासना को पहचानता मैं। द्रौपदी की तो बात क्या कृष्ण का भी उपदेश नहीं टुक मानता मैं। फिर से कहता हूँ पितामह तो यह युद्ध कभी नहीं ठानता मैं। पर हाय थी मोहमयी रजनी वह, आज का दिव्य प्रभात न था। भ्रम की थी कुहा तम तोम भरी, तब ज्ञान खिला अवदात न था। धन लोभता उभार था मुझको, वह केवल क्रोध का घात न था। सबसे था प्रचंड जो सत्य पितामह हाय, वही मुझे ज्ञात न था। जब सैन्य चला मुझ में न जगा यह भाव कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। किस तत्व का मूल्य चुकाने को देश के नाश को पास बुला रहा हूँ। कुरुकोश है या कच द्रौपदी का जिससे रण प्रेरणा पा रहा हूँ। अपमान को धोने चला अथवा सुख भोगने को ललचा रहा। अपमान का शोध मृषा में था, सच में हम चाहते थे सुख पाना। फिर एक सुदिव्य सभागृह को रचवा कुरुराज ने जी को जलाना। निज लोलुपता को सदा नर चाहता, दर्प की ज्योति के बीच छिपाना। लड़ता वह लोभ से किंतु किया करता प्रतिशोध का झूठा बहाना। प्रतिकार था ध्येय तो पूर्ण हुआ, अब चाहिए क्या परितोष हमें। कुरुपक्ष के 3 रथी जो बचे उनके हित शेष न रोष हमें। यह माना प्रचारित हो अरे से लड़ने में नहीं कुछ दोष हमें, पर क्या बीच न देगा डुबो कुरु का यह वैभव कोश हमें। सब लोग कहेंगे युधिष्ठिर दम्भ से साधुता का व्रतधारी हुआ, अब कर्म में लीन हुआ। जब क्लेश उसे तब त्याग का भारी हुआ।
नरमेध में प्रस्तुत तुच्छ सुखों के निमित्त महाअविचारी हुआ, करुणाव्रत पालन में असमर्थ हो गौरव का अधिकारी हुआ। कुछ के अपमान के साथ पितामह विश्व विनाशक युद्ध को तोलिए, इनमें से विघातक पातक कौन बड़ा है, रहस्य विचार के खोलिए। मुझ दीन विपन्न को देख दयाद्र हो देव, निज नहीं निज सत्य से डोलिए। नरनाश का दाई था कौन, सुयोधन या कि युधिष्ठिर का दल, बोलिए। हठ पै दृढ़ देख सुयोधन को मुझको व्रत से डिग जाना था क्या, विष की जिस कीच में था वह मग्न, मुझे उसमें गिर जाना था क्या। खड्ग लिए था खड़ा, इससे मुझको भी कृपान उठाना था क्या। द्रौपदी के पराभाव का बदला कर देश का नाश चुकाना था क्या। मिट जाए समस्त महितल, क्योंकि किसी ने किया अपमान किसी का। जगती जल जाए कि छूट रहा है, किसी पर दाहक बाण किसी का। सबके अभिमान उठे बल, क्योंकि लगता बल ने अभिमान किसी का। नर हो बलि के पशु दौड़ पड़े, उठा बजयुद्ध विषाण किसी का। कहिए मत द्विप इसे बल की, यह दारद है रण का ज्वर है। यह दानवता की शिखा है मनुष्य में, राग की आग भयंकर है। यह बुद्धि प्रमाद है, भ्रांति में सत्य को देख नहीं सकता नर है। कुरुवंश में आग लगी तो उसे दिखता जलता अपना घर है। दुनिया तज देती न क्यों उसको, लड़ने लगते जब दो अभिमानी। मिटने दे उन्हें जग, आपस में जिन लोगों ने है मिटने की है ठानी। कुछ सोचे विचारे बिना रन में निज रक्त बहा सकता नरदानी। पर हाय तटस्थ हो डाल नहीं सकता वह युग की आग में पानी। कुरुक्षेत्र का युद्ध समाप्त हुआ। हम 7 हैं, कौरव 3 बचे हैं। सब लोग मरे, कुछ पंगु व्रणी विकलांग विवर्ण निहीन बचे हैं। कुछ भी न किसी को मिला, सब ही कुछ खोकर हो कुछ दीन बचे हैं। बस एक है पांडव जो कुरुवंश का राज सिंहासन छीन बचे हैं। मन के दृग की शुभ ज्योति हरी, इस लोभ ने ही यह मानता हूँ। यह जीता रहा तो विजेता कहाँ मैं, अभी रण दूसरा ठानता हूँ। यह होगा महारण राग के साथ, युधिष्ठिर हो विजय निकलेगा। नर संस्कृति की रणछीन लता पर शांति सुधा फल द्विव्य फलेगा। कुरुक्षेत्र की धूल नहीं इस इति पंथ की, मानव ऊपर और चलेगा। मनु का यह पुत्र निराश नहीं, नव धर्म प्रदीप अवश्य जलेगा। नव धर्म प्रदीप अवश्य जलेगा। धन्यवाद।